दोस्तों नमस्कार। आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज जिस हम विषय पे बात करेंगे वो है उबासियाँ, जिसे अंग्रेजी में यॉर्निंग कहते हैं। उबासी लेना या जम्हाई लेना। उबासी आना अपने आप में कोई रोग नहीं है, लेकिन किसी के सामने उबासी आने से दूसरे लोग उबासी लेने वाले व्यक्ति को आलसी समझने लगते हैं। लक्षण: बहुत से व्यक्ति होते हैं जो हर समय नींद की इसी अवस्था में रहते हैं। उनको देखकर ऐसा लगता है कि वो पूरी रात सोए नहीं हों। थोड़ी थोड़ी देर के बाद में ऐसे ही लोग मुंह खोलकर अजीब अजीब सी आवाज़ें निकालते रहते हैं। इसे ही उबासी कहा जाता है। उबासी की कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ, जिनसे कि उबासी जो है कम हो जाती है या ठीक हो जाती है। अगर किसी व्यक्ति को नींद ना आकर सिर्फ उबासियाँ ही आ रही हों तो उसे एकोनाइट औषधि की 12 की पोटेंसी का सेवन करना बहुत ही लाभदायक होता है। ऐसे व्यक्ति जिन्हें उबासी आती ही रहती है। आर्निका: किसी व्यक्ति को अगर शाम के समय लगातार उबासियाँ आती रहती हों तो उसे आर्निका औषधि की 12 की पोटेंसी को दिन में 4 से 5 बार देते रहें, उसकी उबासी जो है ख़त्म हो जाएगी। लेकेसिस: शरीर में बेचैनी के साथ उबासियाँ, यानी कि शरीर में बेचैनी भी रहेगी, उबासी भी आती रहेगी। इसी के साथ ही पीठ में दर्द ऐसा हो तो लैकेसिस का 12 की पोटेंसी का देना अनिवार्य हो जाता है और ये बहुत लाभ पहुंचाती है। नेट्रम्यूर: अगर उबासी आने के साथ शरीर के अंदर ठंड सी महसूस हो रही हो तो नेट्रम्यूर की 12 की पोटेंसी का सेवन करें, ये बहुत जल्दी आपको ठीक कर देगी। चेलिडोनियम: किसी व्यक्ति को लगातार उबासी आती रहने के साथ अगर अंगड़ाई भी आती रहे तो जैसे कि पिछली रात को रोगी सोया ही न हो, तो इस तरह के लक्षणों में चेलिडोनियम औषधि की 6 पोटेंसी का सेवन करना चाहिए। सल्फर: अगर उबासी आने के साथ साथ डकार भी आती हो तो रोगी को सल्फर औषधि की 12 की पोटेंसी का सेवन करना बहुत ही लाभदायक होता है। नक्स भूमिका: किसी व्यक्ति को भोजन करने के बाद काफ़ी देर तक उबासी आती रहती है तथा सुबह के समय सोकर उठने के बाद भी लगातार जम्हाइयाँ या उबासियाँ लेते रहता है, तो ऐसे लक्षणों के आधार पर रोगी को नक्स भूमिका की 6 पोटेंसी का सेवन करना बहुत लाभकारी होता है। इग्नेशिया: रोगी को इतनी ज़्यादा उबासियाँ आती हैं जैसे कि उसके जबड़े का स्थान भ्रंश अपनी जगह से हट गया हो। डिसलोकेशन ऑफ भोजन करते हुए रोगी को लगातार उबासियाँ आती रहती हैं। इस तरह के लक्षणों में इग्नेशिया औषधि बहुत ही लाभकारी होती है। इसे 12 की पोटेंसी में देवें तो काफ़ी हद तक आराम मिलता है। अगली जो दवा है वो है रस्टक्स। किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा उबासियाँ आती हों तो इसके साथ ही आक्षेप इतना ज़्यादा होता है कि उससे लगातार ही जबड़ा अपनी जगह से हटा महसूस होता है। इस तरह के लक्षणों में रस्टक्स औषधि का सेवन 12 की पोटेंसी में बहुत ही लाभदायक होता है। लाइकोपोडियम को 12 की पोटेंसी में दें। अगर दोपहर या शाम को भोजन करने के बाद लगातार उबासियाँ आती रहती हैं तो लाइकोपोडियम औषधि की 12 की पोटेंसी बहुत ही लाभदायक होती है। इसे लेकर दिन में 3 से 4 बार लेते रहे, ये आपको काफ़ी हद तक आराम देगी और आपको उबासियों से छुटकारा मिल सकता है। धन्यवाद। लॉन्ग लिव होम्योपैथी, लॉन्ग लिव हैरी मैन।